हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका अपना विजय गुप्ता। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गुप्ता इलेक्ट्रॉनिक। आज हम आपके लिए लाए हैं कीपैड चाइना लावा। किसी भी कीपैड मोबाइल में चार्जिंग कनेक्टर कैसे लगाएं आसानी से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मोबाइल को हमने ऑलरेडी पहले से खोल लिया है। अब मोबाइल प्लेट से ब्लोअर की सहायता से चार्जिंग कनेक्टर को आराम से निकाल लेंगे। चलिए इसको मोबाइल के प्लेट को स्टैंड में फंसाते हैं। इसके बाद ब्लोअर चालू करके कनेक्टर आराम से निकालते हैं। ये देखिए कनेक्टर आसानी से निकल चुका है। कनेक्टर को निकालने के बाद प्लेट को अच्छी तरह से आयरन से साफ कर लीजिए। इसके बाद नया कनेक्टर निकालिए, उसकी पिन को और लेग को सोल्ड कर लीजिए आयरन से। आयरन से सोल्ड करने के बाद प्लेट में पेस्ट लगा करके उसको आयरन से ही लगाना है, क्योंकि मैं आयरन का यूज ज़्यादा करता हूँ, इसलिए कनेक्टर को आयरन से ही लगाता हूँ। कनेक्टर को सेंटर में, प्लेट के सेंटर में रखने के बाद उसको पहले बैक वाली पिन, पीछे जो लेग होती हैं उनको सोल्ड करना है। बैक लेग सोल्ड करने के बाद पीछे वाली बैक पिन, 5 पिन जो होती हैं उनको सोल्ड करेंगे। इसके बाद फिर साइड वाले लेग सोल्ड करेंगे। अच्छी तरह मजबूत कर लेना है, क्योंकि उन्हीं जो पीछे वाले और बैक पिन के सहारे ही चार्जर पिन रुकी हुई होती है। अगर वो मजबूत नहीं होंगे तो चार्जर पिन जल्दी उखड़ जाएगी, जल्दी निकल आएगी। इसलिए वो चारों पिन जो अच्छी तरह सोल्ड कर लेंगे, बैक वाली पिन सोल्ड कर लेंगे। इसके बाद फिर चेक करेंगे। ये देखिए पिन लग के कंप्लीट हो चुकी है। अब इसको चेक करेंगे क्या कंडीशन है, पिन सही लगी है कि नहीं, चार्ज हो रहा है कि नहीं। चलिए चेक करते हैं।
ये देखिए मोबाइल चार्ज हो रहा है। सो हे गाइस, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबाइएगा जितने अगली वीडियो आपके पास तक पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसी तरह हमारी वीडियो देखते रहें और हमें सपोर्ट करते रहें, जिससे हम आपको और भी नए नए वीडियो आप तक पहुंचाते रहें। तो हे गाइस, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। बाय बाय।